हमारा सांभर भी रेडी हो चुका है। तो चलिए, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। इस रेसिपी को बनाना ना भूलें। तो आज हम बनाने जा रहे हैं सांभर। तो सांभर के लिए हमें क्या क्या चाहिए तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। ये रहा 1 बैगन, और ये रहा 2 प्याज, और ये रहे 3 टमाटर और 3 आलू। और मैं आपको एक और चीज़ दिखा देती हूँ। इधर एक ये छोटा साइज मेरा लौकी है, आधा केजी लौकी है। अभी इन सभी को हम अच्छे से छील के वॉश करके हम दिखाते हैं आपको कट करने के बाद। डाल देंगे, और 1 से 1.5 चम्मच गरम मसाला पाउडर।